बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल हबीब फार्मेसी। मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ब्रेटनल सिरप। आप लोग देख सकते हैं मेरे हाथों में है इसका डब्बा। बहुत ज़बरदस्त सिरप है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि ये जब किसी को दमा वगैरह होता है, बहुत ज़्यादा खांसी होती है, सांस की प्रॉब्लम होती है, अस्थमा वगैरह होता है, तो ये उन बच्चों के लिए और बड़ों दोनों के लिए है। बहुत ज़बरदस्त सिरप है। आप लोग देख सकते हैं इसके ऊपर लिखा हुआ भी है अस्थमा वगैरह, खांसी, पूरी इन्फॉर्मेशन इसके ऊपर दी हुई है। आप लोगों को मैं ज़रा जूम करके भी दिखा दूँ, आप लोग देख सकते हैं एक करीब से भी। ये इस तरह से इसकी डब्बी है। इंग्लिश उर्दू दोनों लिखी हुई है। 60 ml है BH ब्रेटनल सिरप। बहुत ज़बरदस्त सिरप है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जब हम लोग किसी धुएं वगैरह पे जाते हैं जहां आग वगैरह लगी हो और धुआं आ रहा हो कहीं पर, तो अक्सर लोगों को ऐसा होता है कि उनको दमा की प्रॉब्लम होती है, अस्थमा होता है उन लोगों को, उससे खांसी वगैरह हो जाती है और गला बंद हो जाता है, बहुत ज़्यादा खांसी स्टार्ट हो जाती है, उनका सांस रुकना शुरू हो जाता है। तो आप लोगों को जब इस तरह की कोई कंडीशन हो तो आप लोग ये जो सिरप है यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है ये, और इसके ऊपर बताया हुआ भी हुआ है कि आप लोग किस तरह से इसको पी सकते हैं, खुराक, तरीका और इस्तेमाल। ये देखें आप लोग, 2 से 3 जो साल के बच्चे हैं जो उनको चाय 2 या 3 से साल के चम्मच, 3 साल के जो बच्चा है आपने उसको आधा चम्मच देना है। 3 से 5 साल के बच्चे हैं आपने उनको आधा ता 1 चम्मच देना है। और 6 से जो 12 साल के बच्चे हैं आपने 1 ता 2.5 चम्मच देना है उसको। 12 से जो ऊपर के लोग हैं वो लोग 2 चम्मच भी ले सकते हैं, या बजाय खुराक के आप अपने मतलब वेट के हिसाब से भी इसको पी सकते हैं सिरप को। ये बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है, मैं आप लोगों को सजेस्ट कर रही हूँ। आप लोग प्लीज़ इसको, अगर आप लोगों को इस तरह से कोई खांसी वगैरह है या दमा की प्रॉब्लम है तो आप लोग ये पी सकते हैं सिरप। और व्यूअर्स, मैं आप लोगों से गुजारिश करूँगी आप लोग मुझे फीडबैक दिया करें, मुझे बताया करें कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लग रही है, आप लोगों को उसमें आप लोगों को कोई फ़ायदा है, आप लोगों को क्या मतलब किस तरह के मेडिसिन की आप लोगों को वीडियोस चाहिए, मालूमात चाहिए, इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो प्लीज़ मुझसे शेयर किया करें। आप लोग मतलब मुझे बताएंगे तो मैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट टाइम आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी ना, आप लोगों के लिए न्यू वीडियोज़ लेकर आऊँगी मेडिसिन वगैरह की। तो प्लीज़ मुझसे शेयर किया करें, मुझे फीडबैक भी लाजमी दिया करें और मेरी वीडियोज़ को एंड तक लाजमी देखा करें, ताकि आप लोगों को फुल इन्फॉर्मेशन मिल जाए। ये ना हो कि आप लोग आधी वीडियो देखें और फिर आगे आगे आप समझ ना आए और आप लोग उसका कोई और ही, मतलब अक्सर ऐसे होते हैं कि देख लेते हैं और उनका कोई तरीक़ाकार नहीं देखते हैं, फिर उसको बाद में प्रॉब्लम वगैरह हो जाती है। तो प्लीज़ मेरी वीडियो एंड तक क्लास में देखा करें। और व्यूवर्स, अगर आप लोगों ने क्या करना है कि ये आप लोगों ने पूरी इसमें इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि आप लोगों ने किस तरह से सब पीनी है, और आपने 3 मरतबा इस्तेमाल करनी है, ये रोज़ाना 3 मरतबा इस्तेमाल करना है आपने ये सिरप। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है, और आप लोगों ने इसको रखना है मतलब ठंडी जगह पर रखना है, गर्म जगह पर नहीं रखना है, क्योंकि ऐसा होता है या बाद जो है हम लोग किसी गर्म जगह पर मेडिसिन वगैरह रख देते हैं तो पहले एक तो वो हाई होती हैं, कुछ मेडिसिन हाई होती हैं और कुछ मतलब कम की होती हैं, तो उससे ये होता है कि मेडिसिन के ऊपर इफ़ेक्ट पड़ता है बहुत ज़्यादा। तो आप लोग प्लीज़ को ठंडी जगह पर मेडिसिन वगैरह रखा करें। और अगर आप लोगों को और मालूमात वगैरह चाहिए तो अपने करीबी डॉक्टर के पास जाएँ, उनसे रुजू करें, उनको बताएँ, फिर वो आप लोगों को ये सिरप वगैरह बताएंगे। और अपने करीबी मेडिकल स्टोर के पास जाएँ और ये सिरप वगैरह लें। इसकी इधर प्राइस ही बताएँ मैं, ये देख सकते हैं आप लोग। तो व्यूवर्स, ये होगा कि आप लोगों को 44 का मिलेगा वैसे तो ये, लेकिन ये है कि प्राइसिंग वगैरह में चेंजिंग वगैरह हो जाती है, पैकिंग वगैरह में भी चेंजिंग हो जाती है अक्सर, तो आप उससे परेशान नहीं हुईगा। आप लोग आप लोग जाएँ, सिरप इजीली आप लोगों को मिल जाएगा। तो व्यूवर्स, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। इससे मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आप लोगों को किस तरह की मेडिसिन की ज़रूरत है, मालूमात चाहिए, आप लोग मुझे शेयर कीजिएगा, मुझे बताइएगा, मुझे फीडबैक लाजमी दीजिएगा। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा, तो मुझे लाजमी याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर। मैं नई वीडियो में आप लोगों के साथ हाजिर होंगी न्यू मेडिसिन के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।